किसी को भी सर्दी, खांसी, एलर्जी और बार बार थकान हो रहा है या कोई रोग हो रहा है तो उसको विरेचन क्रिया करना पड़ेगा। विरेचन क्रिया करने के लिए हाथ को हथेली खोल लेंगे, अंगूठा अंदर करेंगे, मुट्ठी बना लेंगे, इसको दबा के रखेंगे और लंबे गहरे सांस लेंगे हाथ ऊपर की ओर, हाथ छोड़ते हुए श्वास को बाहर छोड़ेंगे। इसमें तेजी नहीं करना, इस तरह नहीं करना है, ऐसे नहीं करना है, नहीं तो इसमें बीपी बढ़ने का चांस ज़्यादा रहता है। तो धीरे से श्वास को छोड़ना है, लेकिन तेजी से श्वास लेना है। जैसे